एवरीवन इज टॉकिंग अबाउट यूएस प्रेशर एंड वेनेजुएला क्राइसिस, लेकिन इस टाइम पर इंडिया ने क्वाइटली एक बड़ा स्ट्रेटेजिक मूव लिया है अपनी फ्यूचर एनर्जी डिमांड को सिक्योर करने के लिए। इसको समझने के लिए हम एक सिंपल सी टाइमलाइन भी देख सकते हैं। 5 जनवरी 2026 ट्रंप इंडिया को फिर से रशियन ऑयल के लिए टैरिफ थ्रेट देता है और उससे ठीक पहले 31 दिसंबर 2025 वेनेजुएला की नेबरिंग कंट्री है जो गयाना, वो ऑफिशियली ओएनजीसी और रिलायंस जैसी इंडियन कंपनीज को ऑयल ब्लॉक ऑक्शन के लिए इनवाइट करती है। अपोजिशन भला ही गवर्नमेंट को इसके लिए क्रिटिसाइज करे, लेकिन टैरिफ थ्रेट से पहले ही इंडिया ने अपना अल्टरनेटिव सिक्योर कर लिया था। सिर्फ इतना ही नहीं, 2025 में इंडिया ऑलरेडी लगभग 6 मिलियन बैरल ऑयल गयाना से इंपोर्ट कर चुका है और अब नेक्स्ट स्टेप उससे भी ज्यादा पावरफुल है। इंडिया सिर्फ ऑयल बाय नहीं करने वाला, इंडिया एक्सप्लोर और प्रोड्यूस करने की डायरेक्शन में भी आगे बढ़ रहा है। बायर रहना डिपेंडेंसी हो सकती है, लेकिन इंडिया अगर प्रोड्यूसर बनता है तो उसके पास स्ट्रेटेजिक कंट्रोल भी आ जाएगा। और ये सब कोई अचानक से नहीं हो गया। 2024 में पीएम मोदी गयाना विजिट करने वाले पहले इंडियन प्राइम मिनिस्टर बने थे और उस वक्त इस विजिट पर ज्यादा फोकस भी नहीं किया गया, लेकिन आज समझ आ रहा है कि इंडिया की लॉन्ग टर्म एनर्जी प्लानिंग का एक पार्ट था। एनर्जी टॉक्स हुई, ट्रस्ट बिल्ड हुआ और आज उसका रिजल्ट दिख रहा है। लैटिन अमेरिका, मिडिल ईस्ट, रशिया, इंडिया हर रीजन में ऑप्शन क्रिएट कर रहा है फॉर ऑयल इंपोर्ट, ताकि कल अगर सिर्फ ऑयल ही नहीं बल्कि टैरिफ वीजा के थ्रू कोई सा भी प्रेशर आए तो इंडिया उसके लिए 100% प्रिपेयर रहे।